अरे भगवान, यह पागल बच्ची अपने फोन के सामने प्यास को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो यह बच्ची प्यास से ढोल बजा रही है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के सामने लॉलीपॉप को रखकर कुछ ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की लॉलीपॉप पर चल रही है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के सामने खेकड़े को रखकर कुछ ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में ये 3-4 इमोजी लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़का कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का खेकड़े को शराब पिला रहा है। मतलब औसम।